लड़के लोग के आए तो तुरंत मैडम फ़ोन कर दी कि जल्दी आ मेरे मदरसे पे। फाइनली उनके मदरसे पहुंचा तो बोल रहे 5 मिनट इंतज़ार कर, आ रहा हूँ। इंतज़ार करने के बाद वो आई तो तब चल दिए हम लोग घर के तरफ। देखे फारूक रास्ते में खड़े थे तो मैडम को उतार कर मैं जल्दी पहुँच गया फारूक के पास। फारूक के पास गया तो बोले स्टीसिया जो बुक किए रहे तो हम ही बुक किए रहे तो वो स्टीसी कार्ड है। तब तक मैडम फिर कॉल कर दी कि जा दूध ले आ। यहाँ से दूध उठाया, उठाने के बाद बोल रहे जल्दी आ मेरे को कहीं जाना। तो इनको हिसाब जल्दी किया करने के बाद दूध दिया, देने के बाद मैडम को उठाए, उठाने के बाद आ गए इस घर पे। तो छोड़ने के बाद 1 घंटा से इंतजार कर रहा है तो तब तक देखे मेरे गाँव वाले आ गए। तो पूछने से पता चला कि बोल रहे हैं कोई दुनिया से चला गया है। तब मैडम कॉल कर दी गाड़ी स्टार्ट करो। फिर मैं वापस आ गया अपने घर पे। आज के लिए इतने ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।